थी जिसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के साथ साथ उनके एडवाइजर्स और यहां के आला अफसरान मौजूद रहे। इस फंक्शन पे मुल्क के सदर रामनाथ कोविंद ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए खिताब किया और अपने खिताब में उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर के बच्चे बड़े काबिल और बड़े जहीन हैं और किसी भी फील्ड में ये अपनी महारत रखते हैं और इस पॉलिसी से यहाँ के तलबा व तलबात को काफ़ी ज़्यादा फायदा मिल सकता है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर के बच्चों की जहानियत को आगे लाने की जरूरत है जिसके लिए सरकार को काम करना होगा। इस मौके पर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने भी खिताब के दौरान कहा कि जम्मू कश्मीर के बच्चों को इस पॉलिसी से बहुत फायदा मिल सकता है और वो अपनी जहानियत को अपनी काबिलियत को आगे बढ़ा सकते हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, वाइस चांसलर्स ऑफ यूनिवर्सिटीज, प्रिंसिपल्स ऑफ कॉलेजेस एंड ऑल अदर स्टेक होल्डर्स, आई एम हैप्पी टू एड्रेस दिस कॉन्फ्रेंस on the implementation of the national education policy in Jammu and Kashmir, which used to be rightly called the paradise on earth. Through this conference, we must deliberate the methods and devise the ways to restore this region its glory using education as a tool. In my opinion, there could not be a better way to realize your dreams than through education. The National Education Policy, approved by the Union Cabinet in July 2020, is nothing short of a revolution. So far as Jammu and Kashmir is concerned, I have been meeting and interacting with the school children from the region at Rashtrapati Bhavan every year. In my own experience, I can say it with conviction that Jammu and Kashmir is a reservoir of extremely intelligent, talented and innovative children. I feel that the implementation of the education policy will produce students with ignited minds, if I borrow this phrase of my illustrious predecessor, Dr. APJ Abdul Kalam. Such youth would unleash the hidden potential and take India to greater heights in future. Dear participants, the unfolding of India's growth story rests on the talent and energy of its youth. Our nation has an unprecedented demographic dividend, but it can be realized only if the young people constituting a substantial segment of the population become skilled, professionally competent, and above all, educated in the real sense. In this regard, the National Education Policy will prove to be a milestone. I firmly believe that education is the biggest catalyst for change, and the youth is the most potent agent of social transformation. And whenever these two forces have come together, it has changed the course of history. Jammu and Kashmir is a land of rich and diverse cultural traditions. From Hinduism to Buddhism to Sufi Islam, all faiths and beliefs have found home in the cultural ethos of this land. This peaceful and shared coexistence manifests in the lives of its people. We should always remember that education brings people together. It is ignorance that divides. Jammu and Kashmir, since time immemorial, has been a center of literature and learning, science and spirituality. I hope that through this conference, you will make determined efforts to make this paradise a hub of knowledge, innovation, and learning by implementing this policy in letter and spirit. Let us strive together to make Jammu and Kashmir a Firdaus on the earth, a bright jewel on the crown of Mother India. With these words, I wish you all the best in this endeavor. I thank Lieutenant Governor Sri Manoj Sinha for inviting me to share my thoughts with you. I wish the people of Jammu and Kashmir, especially the youth, a very happy, peaceful and prosperous future. मैं आभारी हूँ
राष्ट्रपति जी का जिन्होंने मेरे आग्रह को स्वीकार किया। मित्रों, मैं नेल्सन मंडेला को पढ़ रहा था और उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात कही जो मैं उद्धृत करना चाहूंगा, कोट करना चाहूंगा। एजुकेशन इज द मोस्ट पावरफुल वेपन विच यू कैन यूज टू चेंज द वर्ल्ड। आई वुड लाइक टू टेक दिस अपॉर्चुनिटी टू टेल दिस अगस्त गैदरिंग ऑफ लर्नेड मेन एंड वीमेन दैट एजुकेशन कैन ब्रीड प्रॉस्पेरिटी, पीस एंड हार्मोनी इन द सोसाइटी इफ वी यूज दिस टूल इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। मनोहर साहब की दो खूबसूरत पंक्तियां हैं, इल्म की झील का तैराक बनाया है मुझे, खौफ को छीन के बेबाक बनाया है मुझे। ये नई नेशनल एजुकेशन, न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 सिर्फ हिस्टोरिक और होलिस्टिक डॉक्यूमेंट नहीं है, बल्कि पहली बार एक ऐसी शिक्षा की झील बनाई गई है जिसमें शिक्षाविद, एक्सपर्ट्स, पेरेंट्स और स्टूडेंट्स सबका रिफ्लेक्शन है और सबकी कोशिश है कि हमारी युवा पीढ़ी को आने वाले समय की चुनौतियों का सामना करने के लिए पूरी तरह तैयार किया जा सके। मैं चाहता हूं कि यूनिवर्सिटी और कॉलेज में साइकोलॉजी डिपार्टमेंट के जो हमारे विद्यार्थी हैं, जो युवा साथी, वो ऐसे नौजवानों की काउंसलिंग करें, कुछ ऐसे मॉड्यूल विकसित करें जिसमें पीरियडिकली उनकी मॉनिटरिंग की जा सके, उन्हें आगे किस रास्ते पर चलना है उनको टेक्निकल ट्रेनिंग दी जा सके। ये हमारे नौजवान विद्यार्थी इस काम को सहजता से कर सकते हैं। दिस एजुकेशन पॉलिसी एनवेसाइजेस ए नेशनल रिसर्च फाउंडेशन फॉर क्वालिटी रिसर्च। माय एक्सपेक्टेशन एंड अपील फ्रॉम ऑल ऑफ यू इज टू इंस्पायर एंड स्ट्रेंथन द कल्चर ऑफ रिसर्च इन योर यूनिवर्सिटीज एंड ट्रांसफॉर्म दिस इंटू ए काइंड ऑफ मूवमेंट। दिस इज द पॉलिसी एंड ड्रीम ऑफ टीचर्स एंड स्टूडेंट्स and you will find the government in the role of enabler at every step of this journey, that much I can assure you. नई एजुकेशन पॉलिसी क्रियान्वित करके ये छोटे मोटे मझोले कॉलेज जो हैं, इनको हैंड होल्डिंग कैसे हम दे सकते हैं, इस पर भी हम सबको विचार करने की जरूरत है, ताकि आने वाले समय में जो टॉप रैंकर्स की सूची प्रकाशित हो उसमें जम्मू कश्मीर के 3 कॉलेज नहीं, 2 यूनिवर्सिटी नहीं, बल्कि देश के बाकी राज्यों की तुलना में सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन जेके का हो। इसके लिए हमें आज इस सभागार में संकल्प लेने की जरूरत है। आई एम ग्रेटफुल टू यू दैट यू हैव डेडिकेटेड योर लाइफ टू नर्चर स्टूडेंट्स एंड अ बेटर सोसाइटी। लेट अस वर्क टुगेदर टू मीट द न्यू चैलेंजेस एंड फुलफिल द एस्पिरेशंस ऑफ मिलियंस ऑफ आवर स्टूडेंट्स एंड प्रिपेयर देम फॉर द चैलेंजेस of 21st century and let us make this UT proud. Amir sahab ke ek sher se apni baat samapt karna chahunga, mere junoon ka natija zarur niklega, isi siyah samundar se noor niklega. Thank you, bahut bahut dhanyawad. इस स्पेशल रिपोर्ट में अब हम बात करेंगे सोपोर के हवाले से। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर बारामूला ने सोपोर हलाकत के हवाले से इंक्वायरी बिठाई है और जो एडिशनल डीसी सोपोर है उनको इंक्वायरी ऑफिसर जो है वो मुकरर किया गया। आपको याद होगा कि इरफान अहमद डार, कुछ दिन पहले उनकी हलाकत हुई थी जिसपे पुलिस ने कहा था कि वो इनकी हिरासत से भाग गया था और फिर उनकी डेड बॉडी कुछ दूरी पर मिली थी, और जो लवाकिन है इरफान के, जो लवाकिन ने उन्हें इल्जाम लगाया कि दौरानी हिरासत इरफान को हलाक किया गया था, जिसकी वजह से वहां पर सोपोर में काफी हालात खराब रहे और लोगों ने एहतजाज भी किया था। इस बीच में अब डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर बारामूला ने बाजाबता तौर पर इस हवाले से इंक्वायरी बिठाई है और कहा कि मामले की पूरी तरह तहकीकात की जाएगी कि किस तरह इरफान की हलाकत हुई है, क्या वाकई में इरफान हिरासत से भाग गया था या कुछ और मामला है। क्या कहना है डीसी बारामूला का इस के हवाले से, आए आपकी नजर करते हैं।
जैसा कि आप जानते हैं कि हमने जो है एडिशनल डीसी बारामूला को ऑलरेडी जो है वो उसमें इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर बनाया है, इंक्वायरी ऑफिसर बनाया है, उसने बाज़ाब्ता जो है पब्लिक के लिए एक नोटिस ऑलरेडी जो है वो निकाल चुके हैं, जिसमें बाज़ाब्ता से अपील की गई है पब्लिक से, बाकी जितने स्टेक होल्डर्स हैं जो उसमें अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं, तो उनसे अपील की गई है कि वो इंक्वायरी ऑफिसर के सामने अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराएँ, बाकी जो उसमें एविडेंसेज हैं, बाकी जो रिकॉर्ड उसमें चाहिए उसमें बिल्कुल 20 दिन का टाइम मैंने इंक्वायरी ऑफिसर को दिया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि वो 20 दिन में इंक्वायरी कंप्लीट करके जो भी सही पोजीशन होगी वो आवाम के सामने रखी जाए। चलिए, डीसी बारामूला का कहना है कि अगर कोई भी स्टेक होल्डर है जो इस मामले के हवाले से कोई जानकारी रखता है वो अपना बयान दर्ज करवा सकता है और फिर ही तहकीकात जो है वो सामने आ सकती है। उन्होंने लोगों से कहा कि उन्होंने लोगों से गुजारिश की कि अगर इस मामले के हवाले से किसी भी कोई इतला हो तो वो अपना रिकॉर्ड दर्ज करवा सकते हैं। सर नाजी, स्पेशल रिपोर्ट आप देख रहे हैं। स्पेशल रिपोर्ट में अब हम बात करेंगे टूरिज्म सेक्टर के हवाले से। कोविड 19 की वजह से यहाँ कहे तो मुख्तलिफ जो रियासतों से यहाँ पे टूरिस्ट आते थे वो नहीं आ रहे हैं, या बाहर मुल्कों से जो टूरिस्ट आ रहे थे वो नहीं आ रहे हैं क्योंकि कोविड 19 चल रहा है। और इस बीच में यहाँ पे जिस तरह के हालात बने हैं, जहाँ पे SOPs का ख्याल रखना है, यहाँ पे सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखना है, इस बीच में टूरिस्ट नहीं आ रहे थे। अब अगर आज के हवाले से हम बात करें तो दिल्ली से यहाँ कुछ टूरिस्ट आए हैं जिन्होंने पहलगाम का रुख किया और गुलमर्ग का रुख किया। उनमें कई डॉक्टर्स भी हैं जो पहलगाम चले गए हैं और पहलगाम में वो सैर तफरी के हवाले से गए हैं। उन्होंने हमारे साथी फिदा हुसैन से वहाँ पर बात की और बात करते हुए उन्होंने कहा कि कोविड 19 की वजह से लोग ट्रामा में चले गए हैं और सैर तफरी एक ज़रूरी है जो लोग ट्रामा में चले गए हैं, क्योंकि घर में बैठ के अब लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानियाँ बढ़ रही हैं। हम टूरिस्ट स्पॉट का रुख कर सकते हैं मगर हमें SOPs का ख्याल रखना जरूरी है, हमें सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखना जरूरी है, हमें मास्क का इस्तेमाल करना जरूरी है। हमारे साथी फिदा हुसैन से उन्होंने वहाँ पे बात की, क्या कहना इन लोगों का आपकी नज़र करते हैं। मेरा पहलगाम में थर्ड टाइम मैं आया हूँ। पहली बार तो हम एक यात्रा के लिए आए थे, अमरनाथ यात्रा है। सेकेंड टाइम हम गए टूलियन लेक पे। वो सच ए ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस। अभी भी मेरे को वो लेक जो है उसका पिक्चर जो है मेरे ब्रेन से नहीं जा रहा। इवन इतना अच्छा था कि मेरे को, मैंने सोचा कि मैं बाथरूम में नहाता हूँ, अभी इधर नहा क्यों ना नहाऊं। आई हैव गॉट दोज पिक्चर विद मी। तो इतना अच्छा है, जो लोग घर में बैठ के पहलगाम में सोचते हैं उनको एक बार आना चाहिए, देखना चाहिए। ये कोविड है, प्रिकॉशन जरूर लेना है, लेकिन लाइफ को अगर जिएंगे ना तो पॉजिटिविटी आएगी और बहुत अच्छा होएगा, उसमें एनर्जी आ जाती है काम करने की भी। और ये जो कोविड टाइम है इसमें प्रिकॉशन लेते सबको आना चाहिए। वेलकम। पहलगाम मेरा सेकेंड ट्रिप है और मुझे मतलब अगर नेचर को किसी को इंजॉय करना है तो इससे अच्छी जगह कहीं पे भी नहीं है। फॉरेन में भी ऐसा जगह नहीं है जहाँ जितना यहाँ पर इंजॉय कर सकते हो और जितना अपनापन लोगों में है। तो मैं ये कहूँगा कि कश्मीर तो अपना माना जाता है कि हॉस्पिटैलिटी के लिए, तो अगर किसी को अपनी हॉस्पिटैलिटी चाहिए, अपना नेचर चाहिए और एक पीसफुल इन्वायरमेंट चाहिए तो ज़रूर पहलगाम में आए और उसको एक अलग ही एक्सपीरियंस मिलेगा। मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ कि अगर वो एक बार आएगा तो वो 10 लोगों को बोलेगा। ये एक मतलब लाइफ टाइम एक्सपीरियंस रहेगा उसका। फॉरवर्ड देशवासियों के लिए मैसेज, एक बार ज़रूर यहाँ आए। सिर्फ पहलगाम में नहीं, कश्मीर में ऐसी बहुत सारी जगह हैं जो घूमने वाली हैं जो किसी को नहीं पता। लोग सिर्फ डरते हैं यहाँ पे कि कुछ हालात खराब है, लेकिन ऐसा लोकल जब आप यहाँ पर आओगे आपको कुछ ऐसा महसूस नहीं होने वाला। चलिए, बात पहलगाम की हो रही है, अब बात गुलमर्ग की करेंगे। गुलमर्ग की खूबसूरत वादियों में भी आज टूरिस्ट देखा गया है। दिल्ली से वहां पे कुछ टूरिस्ट आए हैं और जिन्होंने गुलमर्ग का नजारा किया और वहां पे उन्होंने हमारे साथी इश्फाक अहमद से बात करते हुए कहा कि यहां पे लोग आ सकते हैं क्योंकि यहां पे एक पुरसकून माहौल उनको मिल रहा है। कोविड 19 की वजह से लोग घरों में बैठे थे जिनको काफी परेशानियां बढ़ी थी, अब यहां पे आके उनको ऐसा लग रहा है कि उन्होंने कुछ सुकून यहां पे हासिल किया। उन्होंने कहा कि टूरिस्ट यहां पे आ सकता है, यहां पे माहौल बेहतर है। हम अगर SOPs का ख्याल रखें, हम अगर सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखें, हम अगर मास्क का इस्तेमाल कर सकते हैं तो हम किसी भी टूरिस्ट स्पॉट पे जा सकते हैं। हमारे साथी इश्फाक अहमद से कई टूरिस्ट ने बात की, क्या कहना इनका आपकी नजर करते हैं। दिल्ली से क्या कहना चाहेंगे? मैं कहना चाहूंगा कश्मीर आना चाहिए, बहुत अच्छी जगह है, बहुत अच्छा है। बहुत बढ़िया व्यू है, बहुत अच्छा, शानदार।
बस यही कहना चाहेंगे कि यहाँ के यहाँ आना चाहिए लोगों को ज्यादातर, और जो सरकारों को भी काम करना चाहिए, बात करनी चाहिए, जो डर है लोगों के दिल में उसको निकालना चाहिए। तो बाकी जो आपके सदस्य फ्रेंड्स हैं उनके लिए क्या मैसेज है? बस आप आओ, आके घूमो, बहुत अच्छी जगह है, बहुत शानदार जगह है, शांत जगह है, बहुत प्यारी जगह, किसी भी बात से डरने की नहीं, सब अफवाहें, सुकून से जाएं। चले टूरिस्ट आया जम्मू कश्मीर, पहलगाम का रुख किया, गुलमर्ग का रुख किया और पुरसकून माहौल उन्होंने पाया। उन्होंने कहा कि लोग आ सकते हैं यहाँ पे, लोग टूरिस्ट स्पॉट पे जा सकते हैं, पहलगाम जा सकते हैं, यहाँ से लुत्फानंदोज हो सकते हैं, गुलमर्ग जा सकते हैं, हर एक जगह पे जा सकते हैं कोविड 19 के बीच में ही, मगर SOPs का ख्याल रखना बड़ा जरूरी है। नाज़रीन स्पेशल रिपोर्ट में अब हम बात करेंगे कोविड 19 के हवाले से। कोविड 19 के हवाले से सरकार ने जिस तरह पॉलिसीज बनाई थी कि जिस इलाके में भी पॉजिटिव केस आते थे उनको रेड जोन करार दिया जाता था, फिर अगर खत्म होते तो उनको ग्रीन या येलो जोन करार दिया जाता था, ये सरकार ने एक फॉर्मेट बनाया था। अब जिन इलाकों को रेड जोन करार दिया गया था उनको फिर कुछ टाइम के बाद अगर वहां पर वो केसेज रिकवर होते फिर उनको खत्म किया जाता है। मगर पीरबाग, कानिलबाग, बारामूला के लोगों ने इल्जाम लगाया कि 6 महीने पहले उनके इलाके को रेड जोन करार दिया गया था, जिसके बाद वहां जाने वाली सड़क का जो कलवट है उसको काट दिया गया था, क्या ताकि वहां पे ट्रांसपोर्ट ना जाए और वहां के लोग वहां से गाड़ियों में बाहर ना आए। इस वजह से वहां पे इस तरह का जो प्रोटोकॉल वो सेट किया था डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने। अब लोगों ने इल्जाम लगाया, 6 महीने गुजर गए, अब वहां के जो भी लोग पॉजिटिव आए थे वो रिकवर हो गए हैं, अब उनके जो रिपोर्ट्स हैं वो नेगेटिव आए हैं, उसके बावजूद भी सड़क को ठीक नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि अगर इस रोड को ठीक नहीं किया जाएगा तो उनको बहुत ज्यादा मुश्किल बढ़ सकती है। क्या कहना है वहां के लोगों का, आए आपकी नजर करते हैं। अप्रैल के पहले हफ्ते में इन्होंने ये काटा था, वजह ये हुई थी कि यहाँ पास ही एक मोहल्ले में कोविड पॉजिटिव एक फैमिली हो गई थी, तो जिसकी वजह से उन्होंने ये काटा कि नहीं इसकी तरफ फिर आना जाना नहीं होना चाहिए। हालांकि उन्होंने उस टाइम एक भी कहा था कि हम इसको सही कर देंगे, लेकिन आज 6 महीने से लगातार वो हमें टाल मटोल का शिकार कर रहे हैं, न इसकी तरफ ध्यान दे रहे हैं। हालांकि दोनों मोहल्ले को क्या पूरे संगरी एरिया को इसकी वजह से बहुत ज्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ रहा है। क्या आप गए उसके बाद जिले एडमिनिस्ट्रेशन के पास या म्युनिसिपल काउंसिल? हमारे यहाँ आदमी भी है जो उनके यहाँ काम करते हैं, जो उस डिपार्टमेंट के मुलाजिम है, उनसे भी कहलवाते हैं, हम खुद भी जाते हैं, लिख के भी देते हैं, जबानी भी कहते हैं, लेकिन कोई ध्यान इसकी तरफ नहीं दिया जा रहा है। उपायुक्त साहब के साथ पास जी, हाँ 100 बार गए, एक बार नहीं 100 बार जी। तो वहां से जवाब क्या बस बोलते हैं 2 दिन के ना छुट्टी में इत्मीनान से दिमाग तुम्हारे पाछे तुम ही वहां सर के हैं पाछे ने बाकी गसी है सफाई गसी गस तो उसे अजीब सुनाओ बताइए। हालांकि मेरा तुम उस पता कहने पर मैं तो ये आज हो बस अच्छा करने मना ये अगर मैं से क्यों तो इस करो कम बनवाए माल गसो धरना दिमाग होते ऐसा क्या रोड है सोन क्या बंद इशू बंद पे आज तुम ने व्हाट्सएप मैं पे से गर्दन में तक वचन थोत मगर आज इस दिमाग अगर नहीं बेहद दस्त गस। चलिए लोगों ने एडमिनिस्ट्रेशन से कहा कि वो 2-3 दिन के अंदर इस रोड को ठीक नहीं करेगा तो लोग नेशनल हाईवे को बंद करके अपना एहतजाज दर्ज कर सकते हैं। नाज़िर स्पेशल रिपोर्ट में अब हम बात करेंगे महकमे PHE के हवाले से। कई इलाकों से शिकायतें रोज आती रहती है कि लोगों को सही मानों में पीने का पानी नहीं मिल रहा है। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे हुमामा इलाके की, श्रीनगर का इंटरनेशनल एयरपोर्ट जहां पे है हुमामा इलाका, श्रीनगर से तकरीबन 6-7 किलोमीटर की दूरी पर वाका ये इलाका है और डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर बड़गाम से 5 किलोमीटर की दूरी पर, और ये लोग कई सालों से पीने के पानी से महरूम है। लोगों ने इल्ज़ाम लगाया कि 30 साल से ये लोग मुसलसल कोशिश कर रहे हैं कि इनको सही तरीके से पीने का पानी मिले। उन्हें कहा कि लोगों ने कहा कि कई जगह उन्होंने वक्फ भी ज़मीन की है, जो करोड़ों की रुपए की मालियत की जो ज़मीन है वो उन्होंने महकमे को वक्फ की है कि ताकि उनको पानी मिले, मगर आज तक पानी नहीं मिला। हुमामा के अंदरून इलाके में महकमे PHE ने तकरीबन 20 साल पहले एक ज़मीन का एक टुकड़ा लिया था जहाँ पर उन्होंने काम करने की बात कही थी, वहाँ पे बिल्डिंगें तामीर की गई है, वहाँ पे मोटर नस्ब किया गया है, मगर आज तक लोगों को पानी नहीं मिला है। लोगों ने इल्ज़ाम लगाया कि करोड़ों रुपया इस यहाँ पे खर्च किया गया था, फिर कहा गया कि यहाँ से सही पानी आपको नहीं मिला गया। अब उस जगह पे लोग जो हैं वो अपने जानवर वहाँ पे चरावा रहे हैं, वहाँ पे जानवर रख रहे हैं। ये सरकारी महकमा है, ये महकमे PHE है जहाँ पे करोड़ों रुपया लगाया गया है, बिल्डिंग बनाई गई है, वहाँ पे मोटर नस्ब किया गया है, मगर उसको इस्तेमाल में नहीं लाया गया है। लोगों ने इल्ज़ाम लगाया, क्या कहना है लोगों को, आए आपकी नज़र करते हैं। हमने जो बस्ती वालों ने ज़मीन को वक्फ कर दिया इसलिए कि ताकि जो बस्ती में कुछ मामला थे वो मतलब परेशानी है वो ख़त्म हो जाएगी, और उन्हें ट्रांसफार्मर एक भी लगाया था यहाँ पर बिजली के लिए,
और फिर ये जो है इन्होंने यहाँ से मतलब कोई सोयल टेस्ट किया नहीं इसमें, तो फिर जो पानी लोगों को ज़रूरत था वो पानी मिला नहीं, तो फिर बाद में उन्होंने ये उखाड़ दिया और ये तो दिख रहा है कि इस वक्त गौखाने में तब्दील हो गए। इस वक्त नहीं मिल रहा है पानी, जितना भी है यहाँ पर हुमामा में वहाँ पर जो सब टैंक है इस वक्त वहाँ से पानी जा रहा है, मगर वो तो जा रहा है मतलब यहाँ से बस्ती से दूर जा रहा है, आउटसाइड जा रहा है, किसी के वीआईपी लोगों को जा रहा है और जहाँ पर भी इनको ज़रूरत पड़ता है अपने हिसाब से वो उनको पानी का मुअत्तल कर रहा है, मगर बस्ती में जो पानी का मेन मसला है बिल्कुल पानी नहीं मिल रहा है। जिस मकसद के लिए हमने ज़मीन को वाकफ किया था वो मकसद पूरा हुआ नहीं, क्योंकि ज़मीन तो फालतू पड़ा हुआ है, अब गौखाने में तब्दील हो गया, दूसरी जगह भी हमने ज़मीन दे दी है उसको भी वहाँ गाड़ियों के लिए वो इस्तेमाल हो रहा है, मगर जिस पर्पज़ के लिए हमने दिया था उस पर्पज़ के लिए हमें कोई फ़ायदा नहीं मिला। मेहरबानी छ ये चीफ मिनिस्टर ये मिनिस्टर डी सी पुलिस ऑफिसर सारी बसान फ्रेंड्स कॉलोनी यपर आए अस बड़ मोहनी बसने हम खास मं अम त्रे आँच आव पकान अत इमन त्रेन आँचन यमो ओन बदल कहते अथ सबस यमो नू अच्छो यह वैल अमि खुद जमीन सड़क पे कि सब बनो सहन जमीन तथा बनो सब सह वस तरह लगान कहें तथा मोटर लगित फ्रेंड्स कॉलोनी बाकी श्रीनगर कुन यम एयरपोर्ट रोडस अंद पान तम त्रो कर्म तमो सो आब कि नो कॉलोनी बने बंडा अपार तथ मे बड़ प्लान बन बिल्डिंग तमो नु यम त्रे आँच यम बड़ अफसर यम वातन अस आराम हर कुन रंगन वातन आराम दफ्तर मन बाकी चीजन यमो वात आराम यम अमन त्रेन आँचन आब से मे पे टवेल पे अन कैन मं सुबह ताम टवेल वाले से गा चलो आब यहाँ से दि त्रे दह नलकस ओड घंटे दून घंटे आ मान हर बस्ती एक बस्ती इन टोटली कहें यम बिचार कौरान शेरान आबस चन आब ख। कई इलाकों से इस तरह की शिकायतें हैं जहां फिल्ट्रेशन प्लांट्स बनाए गए हैं, जहां रिजर्वायर्स बनाए गए हैं और जिनको इस्तेमाल में नहीं लाया जा रहा है। ये महकमे पीएचई की कारकर्दगी है जिन पे लोग जो है वो सवालात खड़े कर रहे हैं। करोड़ों रुपया सरकारी रुपया इन प्रोजेक्ट्स पे खर्च किया जा रहा है, मगर फिर उनको इस्तेमाल में नहीं लाना कहाँ का जवाब बनता है? एक तो लोगों के मसाइल हल नहीं हो रहे हैं, दूसरा जो सरकारी खजाना है उसको लूटा जा रहा है। नाज़रीन आप स्पेशल रिपोर्ट देख रहे हैं और स्पेशल रिपोर्ट में अब हम बात करेंगे तामीर व तरक्की के हवाले से। जम्मू कश्मीर में तामीर व तरक्की के दावे बड़े किए जाते हैं और कहा जा रहा है कि हर एक तरफ से लोगों की जो मुश्किलात है उनको हल किया जा रहा है। डलवन सराशरीफ का इलाका है, वहाँ की जो सड़क है वो अपनी खस्ता हाली बयान कर रही है। लोगों ने इल्ज़ाम लगाया कि अगर यहाँ पर बैक टू विलेज फर्स्ट सेकंड और अब थर्ड होने जा रहा है, मगर उसके बावजूद भी यहाँ पे इस सड़क को ठीक नहीं किया गया, जिसकी वजह से वहाँ लोगों को काफ़ी मुश्किलात है। बैक टू विलेज में इस सड़क को ठीक करने का वादा भी किया गया था। वहाँ के लोगों ने हमारे साथी मलिक जाहिद से बात की और अपने मुश्किलात का इजहार किया। क्या कहना है वहाँ के लोगों का, आइए आपकी नज़र करते हैं। तुम्हें वसात सान गवर्नर सिन्हा साहबस अपील करान कि अगर जन तुम बैक टू विलेज त्रेम फेज थोमुत तु वो अस दि लटि करे करे गुजारिश अस बैक टू विलेज प्रोग्रामस मे तमें ब्रोह ते करे गुजारिश वस वो नए सर अस गुजारिश तुम करा सम सौ यह मसल वो अत कर सद बाप यह करो हल अस मुख्तलिफ परेशानी गसान मिसाल के तौर पर मतलब ये लेडीज आ प्रेगनेंट सी मोज बन कूर तम सा प्रॉब्लम गति पे पे नखस मं चारपाय मं मेहनत ताम वाल स लड़ीज़ कसा प्रॉब्लम यह जमानस मे मतलब यह कौत मॉडर्न जमान वनकस अथ सब वन मतलब ब्याा डिपार्टमेंट रूरल डेवलप वुछान तिज काम क्या तमो आज ब्रोह त्रे वरी कड़म यह सड़क तुम वो ये गमित मान तो ये दब ग ट्रैक्टर वालों से तूफान कोर वस रेड तक पकान कहें सोन कारोबार से जरात पे जरात मतलब बागबानी पे अस जबरदस्त प्रॉब्लम गसान ये पीठ ट्रैक्टर भरें या रेडस भरें पे प्रॉब्लम गसान यह गर वात यह सारे दगी गम पे सा मार्केट मे वातान अच्छे पे कहें अगर अगर यह गवर्नमेंट आ सान ऑफिसर साहब मतलब शिकायत क्या करा इन गवर्नर साहब सिन्हा साहब से अपील कर मेहरबानी कर तम दीतन इन पे अफसर हिदायत तम वातान ये साम तम तुशान यमकन तालनस मे फसम तुम्हारे वसात सत्य अपील करा मेहरबानी कर मसाइल हल।
चलिए डलवन शाहशरीफ के लोगों ने इल्जाम लगाया और महकमे आर एंड बी और रूरल डेवलपमेंट पे उन्होंने इल्जाम लगाया कि इन दो डिपार्टमेंट्स की वजह से इलाके की जो सड़क है वो ठीक नहीं हो पाई है, चलने फिरने में उनको काफी दुश्वारियां पैदा हो रही है, अगर बारिशें होगी और मौसम खराब होगा तो वो घरों से बाहर आना उनका बड़ा मुश्किल हो रहा है। उन्होंने कहा कि मामला अगर आर एंड बी की नोट्स में भी लाया गया है, रूरल डेवलपमेंट्स की नोट्स में भी लाया गया है और वादा दिया गया था रोड को ठीक किया जाएगा, मगर आज तक इस रोड को ठीक नहीं किया गया है। नाजिन बात तामीर व तरक्की की हो रही है, पंपोश कॉलोनी पटन का भी जिक्र करते हैं। वहां के लोगों ने इल्जाम लगाया कि उनकी जो रोड है वो काफी खस्ता है। उन्होंने कहा कि दो साल से वहां के लोग पूरी तरह जो एडमिनिस्ट्रेशन के पास जा रहे हैं, कंसर्न जो महकमा है उनके पास जा रहे हैं इस रोड को ठीक करने के हवाले से, मगर आज तक डिपार्टमेंट ने या जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उन्हें कोई इकदाम नहीं उठाए। उन्हें कहा कि जब भी मौसम खराब होता है, बारिशें होती है, तो वहां लोगों को काफी ज्यादा मुश्किल होती है। हमारे साथ ही राही निसार ने वहां के लोगों से बात की इस रोड के हवाले से, क्या कहना है लोगों का, आइए आपकी नजर करते हैं। हम लास्ट टू ईयर से हम यहाँ कंटिन्यू आर एंड बी दफ्तर में भी जा रहे हैं और जो यहाँ के चेयरमैन साहब है उनके पास भी कंटिन्यूसली जा रहे हैं। इस रास्ते के लिए आप ये रास्ता दिखा सकते हैं, इस रास्ते को हमें दो साल हो गए कंटिन्यू चलते, वो हमें बोल रहे हैं कि हमने 4 लाख सेंक्शन किया हुआ है लेकिन अभी तक इस रास्ते को कोई काम उन्होंने नहीं लगाया हुआ है। अगर कल को यहाँ बारिश पड़ जाती है ना हमारी लेडीज उतरने के लायक रहती है, ना हम यहाँ से घर से बाहर निकल, हम कोई काम धंधा नहीं कर सकते। यहाँ पे हमें गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, ये लोग अगर जॉब पे नहीं पहुंचेंगे तो इनकी नौकरी भी छूट सकती है। लेकिन रीजन जो है पहला ही प्राइमरी रीजन यही है कि हमें रास्ता नहीं है, जो बेसिक नेसेसिटी है। सुप्रीम कोर्ट ने भी बहुत सारे केसेस में ये बोला गया है कि रास्ता बिजली ये सब कुछ जो है ये एक बेसिक नेसेसिटीज में आता है, तो आप खुद देख सकते हैं कि रास्ते की हालत क्या है। डिपार्टमेंट क्या कहता है इसके बारे में, आप गए थे वहां? हाँ, हम कंटिन्यू जा रहे हैं डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट बोल रहा है हमने 4 लाख रुपए सेंक्शन किया है, इसका बजट बन चुका है तो जल्दी काम लग जाएगा। इस चक्कर में 2 साल कंटिन्यूसली हो चुके हैं, हमारे पास कुछ एप्लीकेशन भी उनके जेरोक्स भी है जो हमने उनको प्रोवाइड किए हुए थे, वो हमारे पास अभी तक अवेलेबल है। ऐसे ही शिकायतें कई इलाकों से हमारे पास आ रही है, हाउसिंग कॉलोनी उमपुरा से भी शिकायत है कि वहां की रोडों की हालत काफी खस्ता है। वहां भी लोगों ने कई बार एडमिनिस्ट्रेशन की नोट्स में बात को लाया मगर रोड ठीक नहीं हुआ है। सोयबुक इलाके से भी इस तरह की शिकायतें हैं, वडवन सोयबुक इलाके से भी इस तरह की शिकायतें, वहां पर लोगों ने इल्जाम लगाया और एडमिनिस्ट्रेशन की नोट्स में अगर बात को लाया भी गया कि वहां की सड़कों की हालत जो है वो काफी खस्ता है, लोगों को चलने फिरने में दुश्वारियां पैदा हो रही है, फिर भी जो एडमिनिस्ट्रेशन है वहां के जो कंसर्न लोग हैं उन्होंने इसके हवाले से कोई इकदाम नहीं उठाए हैं। चलिए नाज़रीन, आज की स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही, मुझे मेरी पूरी टीम के साथ मेरे कैमरा पर्सन